तो ये सेकंड वीडियो सारी मैंने शुरू कर दी है, ठीक है। अभी मेरे पास थोड़ा सा टाइम है, 10-12 मिनट, तब तक बच्चे भी रेडी हो जाए स्कूल के लिए, नाश्ता नुश्ता उनका ख़त्म हो जाना है। मैंने चेंज करना, पोस्ट ऑफिस भी जाना है, बिल जमा करवाना है किसी दोस्त का, वो पाकिस्तान गया हुआ। तो वैसे भी मैंने ब्रेकफास्ट कर लिया है, इसको मैं खाना डालूँगा जाके तो खा लें, और उसके बाद जनाब इसको आज अंदर ही रखना है। तो जब तक ये वेदर ठीक नहीं होता, अभी माइनस में है वेदर ऑलरेडी। ये देखो मेरे अंगूठे से पता चल रहा है कि कैसे लाल हो गया। तो जनाब वाली बात ये है कि कोकोनट ऑयल, हनी, लेमन, कोकोनट ऑयल, ये चीज़ें, और प्लस सिनेमम पाउडर, ये चीज़ें कफ़ के लिए बहुत अच्छी हैं, ठीक है। वो दो से कफ़ दूर हो ख़त्म हो जाती है। मैक्स कम हियर बॉय। तो अभी ये आज 5 महीने और 1 दिन का हो गया। ये मंथ है जो उसमें इसने देखते हैं कितना का कोट आता है। कोट का इसी महीने में पता चल जाना, 6ठे महीने में ना, कि क्या सूरत हाल है, कितना का आएगा। क्योंकि मेरा नहीं ख्याल कि ये बहुत ज़्यादा फरी, खैर इसका ईयर और इसका फेस वगैरह तो चलो पता चलता है कि लॉन्ग हेयर ही है, ना भी हो तो कोई बात नहीं, इतना ज़्यादा भी ना हो तो कोई बात नहीं। जो मैंने जिस ब्रीडर से लिया है, ठीक है, मैंने फ़र्स्ट टाइम बाई किया, लेकिन वो भी ये ब्रीडर है ना जो, ठीक है, मैं तो सिर्फ एक चीज़ पे था कि चलो अच्छी चीज़ मिल जाए, फर्स्ट टाइम है। जो मैं चाह रहा था वैसा मुझे मिला है डॉग, नो डाउट। अब फीमेल का है, फीमेल का मुझे वेट भी करना पड़े, लंबा वेट भी करना पड़े तो मुझे नो प्रॉब्लम है। एक तो मुझे इन चीज़ों का आइडिया हो गया कि कैसे इनको बड़ा करना है, क्या क्या देना है, ये चीज़ें साथ साथ पता चल रही हैं, और साथ साथ ये पता चल रहा है ये जॉब कितनी हार्ड है, यानी कि एक बच्चा तैयार करना कितना मुश्किल है। पेपर वर्क का पता चल रहा है, चीज़ों का पता चल रहा है, खाने क्या देने उनका पता चल रहा है, सारी चीज़ों का अपना। जब तक मैं अपनी ब्रीड पे आऊँगा, यानी कि ये जब तक 18 महीने का नहीं होता तब तक तो समझ लो कि इसको मैंने हर चीज़ देनी ही देनी है। बाकी ये मैं आप इसको इतना लेके आता हूँ, ऐसे कभी नहीं बिहेव कर रहा होता जितना आज ये कर रहा है, मतलब कि खुश है, एंजॉय कर रहा है ये ना, है ना, कैसे वो एंजॉय कर रहा है सारी चीज़ें, अच्छा लग रहा है उसको। घास भी क्रंची हुई है उसकी वजह से ना। तो ये स्टोरी है। कैनल कफ जो होती है वो अमूमन 2 से 2-2.5 वीक लग जाते हैं उसको ठीक होने में। तो इसका इतना वरी नहीं करना चाहिए, डर नहीं करना चाहिए। आप 2-4 चीज़ें दो, ये ठीक होना शुरू हो जाती है, टाइम लेती है। हाँ, अगर कोई बैड इन्फेक्शन हो गया है, ये देखो ना, इतनी देर होगी इसने एक दफ़ा भी अब कफ नहीं किया, कल ये कर रहा था। तो कॉल भी आई जा रही है इसके दौरान ही, वीडियो बना रहा हूँ, साथ कॉल आनी शुरू हो गई है। तो इस वीडियो को मैं ना इधर ही ख़त्म करने लगा हूँ, क्योंकि कॉल इम्पोर्टेड है, वो कॉल लेने में। ओके जी, आज की वीडियो यही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।